So what's up YouTube, once again welcome back to my channel. My name is Shivam and you are watching Super Biker. So ये कोल्ड स्टार्ट हो रही थी गाड़ी, अपने को आज 2-3 से काम है और वो अपन सारे काम निपटाएंगे आज और आपको बताएंगे भी कि आगे का क्या प्लान है, क्योंकि आगे की जो 2-3 राइड आने वाली है ना भाई बहुत ही धमाकेदार होने वाली है। कौन सा वीडियो पहले आएगा कौन सा वीडियो बाद में आएगा ये देखना पड़ेगा, क्योंकि भाई समझ सकते हो। ये देखो मेरा गेटअप, मैं हूँ ऑफिस के गेटअप में। थोड़ा टाइम मिल गया था तो ये चीज़ें हम कर रहे हैं जो हमारी पेंडिंग थी काफ़ी टाइम से। वाह, साउंड्स ऑसम। गाड़ी थोड़ी गंदी है, मोस्ट प्रोबेबली इसको वॉश भी करा लेंगे, टाइम मिलेगा ही आज ही। देखो दिन स्टार्ट हुआ नहीं कि गड़बड़ हो जाती है। और ब्रेक में एयर पकड़ी हुई लग रही है, थोड़ी चलेगी तो ये सही हो जाएगी। ओह माय गॉड, आउच, रास्ते बड़े ख़राब है भाई। और इसका वेट इतना ज़्यादा है ना कि इसको वैसे मतलब फुल हाइपर राइडिंग करने में इतना मज़ा नहीं आता है, लेकिन स्टिल करेंगे तो है ही हम, क्योंकि राइडिंग स्टाइल ही अपना वो है, बोरिंग सा हो नहीं पाएगा। गाड़ी में फ्यूल कम है, फ्यूल डालेंगे लेकिन अभी नहीं, शाम को डालेंगे जब निकलेंगे। अभी तो फिलहाल सीधा अपन जाएंगे अपनी पहले वाले काम पे। तो भाई थैंक यू वेरी मच इतनी सारी बर्थडे विशेस के लिए, इतना प्यार सपोर्ट दिखाने के लिए। और भाई हमारे इंस्टाग्राम पे ऑलरेडी 2K हो गए हैं, सो मतलब ऑलमोस्ट जो आपका प्यार मिल रहा है इक्वली मिल रहा है ऑन इंस्टाग्राम, ऑन यूट्यूब। 2K ऑन इंस्टाग्राम, 2K ऑन यूट्यूब। सो थैंक यू वेरी मच, तहे दिल से शुक्रिया भाई। आप लोगों के बिना हम कुछ भी नहीं है, हम मतलब मैं और नाइट फ्यूरी दोनों कुछ भी नहीं है। सो थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल द लव एंड सपोर्ट, आई रियली अप्रिशिएट इट and absolutely it means a lot to me। भाई दिल से बोल रहा हूँ। लेकिन एक सेकंड, और बात करते करते मेरे को राइट टर्न लेना था और मैं लेना ही भूल गया। चलो कोई नहीं, आगे से ले लेते हैं। सो व्लॉगिंग के ये दो थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स हैं। Few moments later. कसम पूरा धूल मिट्टी। तो भाई जिस काम के लिए गए थे, मतलब हम लोग राइडर से मिलने गए थे, बट वो है नहीं घर पे और उसका फ़ोन पहले इंगेज आ रहा था, तो मैं सोचा कि शाम को ही मिल लेंगे। अब मैं सोचा वहाँ तक गया हूँ तो उससे भी मिल ही लूँ।
बट ठीक है। लड़का बहुत सेंसिबल है। सेंसिबल है मतलब बड़ी गाड़ी रहती है तो लेफ्ट साइड दिखता नहीं है, ना उसके पास हॉर्न है ना कुछ, और आगे रास्ता पतला हुआ है। तो ये सम नाइस सेंसिबल ड्राइविंग सेंस। तो उसने रुकने बोला और बस को जाने बोला। दैट इज़ व्हाट मेक्स यू गुड राइडर, बाइसिकल हो या बाइक। ये सिग्नल ऐसा है ना भाई कि एक टाइम इधर ऐसा नहीं रहेगा कि ट्रैफिक नहीं मिलेगा। गाड़ी गर्म हो गई और बहुत मस्त, बहुत ही प्यारी आवाज़ कर रही है। और पता है जब ज़्यादा गर्म हो जाएगी ना तो एकदम ट्रांसफार्मर के जैसा साउंड करती है, और वो भी एक्सी छोड़ने के बाद ऐसा। आई डोंट नो, मतलब आप अगर इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो आपको पता चल ही गया रहेगा, और नहीं करते तो क्या करना है पता ही है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगी आपको। तो आप लोग को क्या लगता है अगर इस गाड़ी को एक व्हील पे लेके जाया जाएगा तो ये कैसी दिखेगी? वैसे तो ये हाथी का बच्चा है, इसको मतलब सेकंड गियर में तो बड़ी मुश्किल से, मतलब खाली 1-1.5 फीट का पॉप होती है वो, और उसके बाद आ जाती है। बट इसको फर्स्ट में तो उठाया जा सकता है। बस एक प्रॉब्लम है कि इसको फर्स्ट में उठाने के बाद ना भाई इसका वेट इतना ज़्यादा है कि हाइट पकड़ ली ना तो भाई नीचे नहीं आएगी। एग्रेसिव डाउनशिफ्ट पे क्या भाई शेप बिगड़ता है इसका, फुल नागिन बनती है। बम बम। भाई मैं एक ही चीज बोलूंगा, अगर आप लोग ने फॉलो नहीं किया है ना तो फटाफट भाई फॉलो कर लो, क्योंकि आगे आने वाले वीडियो तबाही हैं। ये तो जस्ट आपको अपडेट वीडियो है कि भाई आगे क्या क्या होने वाला है। मैं ट्रेलर तो ऐड नहीं कर पाऊंगा कि आगे क्या हुआ है, क्योंकि भाई अपना टाइमलाइन थोड़ा गड़बड़ चल रहा है। बट भाई यू कैन एक्सपेक्ट ब्लास्ट फ्रॉम दिस एपिसोड लाइक कमिंग एपिसोड्स। जब ये हाथी के बच्चे को फुल KTM के जैसा चलाया जाएगा। माँ कसम, देख रहे हो थोड़ा भी ज्यादा है एक्सी, no traction control, nothing, lots of weight, and that makes this bike छोटा हाथी। तो प्लीज whatever. I want to reach 1 million. Stay hype, I could do this all night, 'cause I do what I like.